ये देखो, बड़े बड़े क्रूज शिप्स अपने गंदे पानी को ऐसे फेंकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे क्या सच में ये सारा गंदा पानी सीधा समुद्र में फेंकने से पॉल्यूशन नहीं होता? तो देखो, एक क्रूज शिप में हजारों टॉयलेट्स होते हैं जो हर दिन सैकड़ों टन वेस्ट पैदा करते हैं, और ये जहाज कई कई दिन बिना रुके समुद्र में चलते रहते हैं। इसीलिए समय बचाने के लिए ज्यादातर क्रूज लाइंस ये गंदे पानी सीधे समुद्र में छोड़ देते हैं। लेकिन ट्विस्ट ये है, ये रॉ सीवेज नहीं होता। छोड़ने से पहले इस पानी को पूरी ट्रीटमेंट प्रोसेस से गुजरना होता है। इसे फिल्टर करके, तोड़कर और हार्मफुल एलिमेंट्स को ही निकालकर इसे ओपन एरिया में छोड़ा जाता है। यानी बाहर से देखने पर भले ही डरावना लगे, लेकिन अंदर से ये प्रोसेस काफी सेफ होता है। इसके बिना इतने बड़े जहाजों का चलना नामुमकिन